दोस्तों, आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे पोको X2 और पोको X3 और पोको X3 प्रो के बारे में। दोस्तों, मैंने ये तीनों मॉडल के ऊपर बहुत सारा वीडियो बनाया है, सब कुछ बताया है कि इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा है, इसका सलूशन क्या है। लेकिन आज का वीडियो थोड़ा डिफरेंस होने वाला है। तो ये है पोको X2 जो कि टच और कैमरा काम नहीं करता है, और दूसरा आता है पोको X3 प्रो जिसमें कि चलते चलते बंद हो जाता है, ऑन नहीं होता है। और एक आता है पोको X3 जिसमें कि टच कैमरा, साउंड, सिम 1, ब्लूटूथ, वाईफाई काम नहीं करता है। तो ये जो सब प्रॉब्लम है पोको X3, पोको X3 प्रो और पोको X2 में, इस सब के बारे में डिटेल्सली बताऊंगा। आप उसको कैसे ठीक कर सकते हो या तो उसमें क्या प्रॉब्लम है। और मेरे पास ये दोनों मोबाइल बाई कोरियर आया था और मैं ये दोनों मोबाइल बना के रखा हूँ। तो जिसका जिसका भी मोबाइल है रेडी हो चुका है, मैं उसको तो भेज दूंगा, लेकिन आपको डिटेल्सली बताऊंगा कि एक्चुअली में ये क्या प्रॉब्लम है, क्या काम हुआ है, वो भी खोल के दिखाऊंगा। सब कुछ डिटेल्सली बताऊंगा। वीडियो एकदम स्किप मत करना, वीडियो को पूरा देखना, तभी जाके आपको भी समझ में आएगा। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा वीडियो आपको हमेशा इस चैनल में मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, ये है पोको X3 प्रो। मैंने अभी इसको रेडी किया है। तो मैं पहले इसको खोल के दिखाता हूँ कि इसमें एक्चुअली प्रॉब्लम क्या था। तो ये उसका नाम लिखा हुआ है, ये इसका नंबर लिखा हुआ है। तो ये मोबाइल टोटली बंद था, डेड था, और इसको मैंने अभी रेडी कराया। मैं पहले इसको ऑन करके दिखा देता हूँ कि ये ऑन हो चुका है, रेडी हो चुका है। और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि एक्चुअली में इसमें क्या प्रॉब्लम था और क्या हमने काम किया है। और ये भी मोबाइल देख सकते हो, इसमें भी टच और कैमरा काम नहीं कर रहा था, तो इसको भी मैंने ऑलरेडी काम कर दिया है, रेडी हो चुका है। मैं इसका कैमरा ओपन करके आपको दिखाता हूँ, देख लीजिए थोड़ा। देखिए, ये बैक कैमरा है और ये फ्रंट कैमरा है। तो ये कैमरा आपको दिखा सकता हूँ, और आप देख रहे हो टच एकदम प्रॉपर काम कर रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसको भी मैं खोल के दिखाऊंगा, दोनों मोबाइल खुला हुआ है, तो ये भी मैं खोल के आपको दिखाऊंगा। देखिए, ये अभी खुला नहीं है, रेडी तो करके इसको लगा दिया था, लेकिन ये खुला हुआ है, अभी रेडी हुआ। तो इसको मैं दिखाता हूँ कि आपको इसके ऊपर क्या काम हुआ है। देखिए, मैं मोबाइल देखिए 2% चार्ज है, अभी बनने के बाद थोड़ा चार्ज बैठाया था इसको, तो मैं इसको स्विच ऑफ कर देता हूँ। स्विच ऑफ करने के बाद आपको इसको खोल के दिखाता हूँ कि इसमें क्या काम हुआ है और क्या काम होने से ये मोबाइल ठीक होता है। क्योंकि दोस्तों, आप इधर उधर रिपेयरिंग करने ले जाते हो तो वो लोग जो है गलत तरीके से रिपेयर करके आपका मदरबोर्ड को पूरा ख़राब कर देता है। तो इसी के चलते मैं आपको यही बता रहा हूँ कि आप एकदम वीडियो को स्किप मत करो, पूरा देखिए। देखिए, ये जो है CPU और रैम है, नीचे CPU है, ऊपर रैम है। इसको हमने रिवॉल्व किया और रिवॉल्व करके इसको रिपेयर किया, और अभी ये एकदम प्रॉपर सही चल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप लोग देख सकते हो एकदम फ्रेश है। और हमने दूसरा कहीं पे भी छेड़खानी नहीं किया, कहीं पे भी इधर उधर कहीं पे भी छेड़खानी नहीं किया। देखिए, ये eMMC IC इधर साइड में है, इसमें भी हमने छेड़खानी नहीं किया कहीं पे भी। ओनली काम इसमें है, तो ओनली काम इसमें ही काम ख़त्म करके इसको रेडी कर दिया है। और दूसरा हम दिखाते हैं कि पोको X2 में उसका प्रॉब्लम क्या है, उसका सल्यूशन क्या हुआ है। ऑलरेडी तो प्रॉब्लम मैंने बता दिया और ये रेडी हम लोग कर चुके हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ, इसको खोल लेता हूँ और खोल के दिखाता हूँ कि एक्चुअली में इसमें क्या प्रॉब्लम हुआ था। तो अगर आप भी अपना मोबाइल रिपेयर करना चाहते हो, या तो आपका मोबाइल चलते चलते स्विच ऑफ हो चुका है, या तो पोको X3 है, साउंड कैमरा नहीं आ रहा है, पोको X2 है, टच काम नहीं कर रहा है, कैमरा बंद हो गया था, बाद में टच नहीं काम कर रहा है, तो डरने वाली बात एकदम नहीं है, एकदम डरने का नहीं है। आप हमारे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में नंबर है मेरा, डायरेक्ट उसमें नंबर लेके मुझे कॉल कर सकते हो, और कॉल करके डायरेक्ट हमारे पास मोबाइल को भेज के रिपेयर कर सकते हो। मैं उड़ीसा से हूँ, मैं बता दे रहा हूँ भाई, मैं उड़ीसा से हूँ। और मैं इसको खोल लेता हूँ और खोल के दिखाता हूँ कि इसमें क्या काम हुआ है, क्योंकि आपको भी समझ में आए, और आप भी अगर अपना मोबाइल रिपेयर करना चाहो तो हमारे पास से रिपेयर कैसे करा सकते हो, सब कुछ डिटेल्सली बताऊँगा। आप वीडियो को पूरा देखो, पूरा देखोगे तो समझ में आएगा, पूरा नहीं देखोगे तो समझ में नहीं आएगा। तो मैं इसका सिम ट्रे निकाल देता हूँ और सिम ट्रे निकाल के आपको दिखाता हूँ कि क्या उसमें प्रॉब्लम है और क्या सल्यूशन है। तो सिम ट्रे का थोड़ा सा दिक्कत है लगभग, तो मैं इसको निकाल देता हूँ। देखिए, इसको निकाल दिया मैंने, और कैमरा को भी निकाल देता हूँ। कैमरा निकालने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि एक्चुअली में इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्या सॉल्यूशन है। और थोड़ा सा वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को पूरा देखो, तभी जाके समझ में आएगा आपको। क्योंकि एक्चुअली में ये जो वीडियो है और ये जो मोबाइल है बहुत ही सेंसिटिव है, बहुत ही बेकार मोबाइल जिसको बोलते हैं ये है।
लेकिन क्या करें, अगर आपने ख़रीद लिया है, आपका ऐसा प्रॉब्लम आया है, तो आप ऐसे करके रेडी कर सकते हो। देखिए ये उसका eMMC IC है और ये उसका CPU IC है। हम लोगों ने CPU रिवॉल्व किया और इसको रेडी किया और रेडी करके इसको ठीक किया हम लोगों ने। अभी ये सब कुछ ठीक है, आपको सामने मैंने दिखाया था पहले कि ये मोबाइल ऑन है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है, सब कुछ एकदम बिंदासली चल रहा है। तो अगर सही तरीके से इस मोबाइल को रेडी किया जाए तो कोई दिक्कत नहीं होता है, आराम से ये बन जाता है। लेकिन अगर आप सही तरीके से इसको रिपेयर नहीं करते हो तो गड़बड़ी हो सकता है और आपका जो मदरबोर्ड है टोटली ख़राब हो सकता है। मैं इतना बताऊंगा कि भाई देखो, अगर आप अपना कोई भी मोबाइल पोको X3 हो, पोको X3 प्रो हो या तो पोको X2 हो, दूसरा मोबाइल में भी प्रॉब्लम आ रहा है जैसे कि रेडमी नोट 10 प्रो, नोट 10 प्रो मैक्स, रेडमी नोट 9 प्रो मैक्स, ये सब मोबाइल में भी सेम प्रॉब्लम आ रहा है, CPU का प्रॉब्लम आ रहा है। अगर वो भी मोबाइल है और आप उसको बनाना चाहते हो तो हमारे पास तो बना भी सकते हो, वो कोई बात नहीं है। आप मुझे कॉल करके अपना जो मोबाइल का प्रॉब्लम है बता सकते हो और बाद में आप अपना मोबाइल को हमारे पास भेज के बना भी सकते हो। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना कि कहीं पे भी मोबाइल दिखाने से पहले आप 2 बार सोच लेना, क्योंकि अगर ये मोबाइल किसी एक रिपेयरिंग शॉप में नहीं बनता है तो दूसरा और बनेगा नहीं। 99% चांसेस है कि ये और नहीं बनेगा, क्योंकि जब इसको एक टेम्परेचर में निकाला जाता है IC को, अगर थोड़ा ज़्यादा टेम्परेचर में इसको निकाला जाता है तो इसका जो IC है ख़राब हो जाता है बाद में, और जितना भी अच्छा रिबॉलिंग करो और वो ऑन नहीं होता है। तो ये उसका दिक्कत है, तो आप उसको समझिए और सही रिपेयरिंग सब चुनिए। अगर हमारे पास रिपेयर करना चाहते हो तो हमारे साथ कांटेक्ट करके आप अपना मोबाइल को भेज सकते हो। देखिए मैं इसको ऑन करता हूं और आपको दिखाता हूं, दोनों मोबाइल में ऑन करके दिखाऊंगा। अभी हमने फिटिंग भी कर दिया और इसको मैं ऑन करता हूं और आपको दिखाता हूं, सब कुछ ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखिए ये ऑन हो चुका है और दूसरा भी मैं इसको भी फिटिंग कर लेता हूं, फिटिंग करके आपको दिखाता हूं। ऐसा कोई बात नहीं है। आप अगर आपका कोई भी ये तीनों मोबाइल से कोई भी मोबाइल है, तीनों क्या आपको रेडमी नोट 10 प्रो, प्रो मैक्स, अगर इसमें भी कोई प्रॉब्लम है तो मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हो। कांटेक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और हो सके तो मैं वीडियो में भी दे दूंगा। वीडियो में कहीं पे भी आपका अगर नंबर आया पॉज करके उसको निकाल लेना नंबर, और उसमें से डायरेक्ट मुझे कॉल भी कर सकते हो, व्हाट्सअप भी कर सकते हो, करके अपना मोबाइल को सही तरीके से हमारे पास भेज के रिपेयर करा सकते हो। मैं उड़ीसा से हूँ, आप ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप अपना मोबाइल को भेज के हमारे पास रिपेयर कर सकते हो। देख लिया दोस्तों, दोनों मोबाइल को मैंने खोल के आपको दिखा दिया और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये देखिए ऑन हो चुका है, टच प्रॉपर काम कर रहा है और मैं इसको लॉक खोल के भी दिखा देता हूँ। और इसका लॉक मुझे नहीं पता है क्या है, मुझे नहीं पता है, तो उसको पूछना पड़ेगा, नंबर से कॉल करके पूछने से वो बता देगा। कोई बात नहीं, आपको मैंने डिटेल्सली बता दिया। अगर आपको ये वीडियो, ये जानकारी अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग का दोस्त लोग के साथ, आपका मतलब व्हाट्सअप में, फेसबुक में शेयर कर देना। और अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लेना। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।